अरे यार, इसका बॉक्स तो इतना बड़ा है, ये तो मुझसे उठ भी नहीं रहा। दोस्तों देखो, मैं आपके सामने अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। देखो मैंने ये निकाल लिया है। अब मैं अनबॉक्सिंग कर दूंगा। ये लो, अभी उसके अंदर डालूंगी। अब उसको इस बॉक्स को रख देते हैं साइड में। रख दिया। देखो गाइस, इसमें दो कार है, एक रेड है, एक येलो है। ये रही मेरी कार दोस्तों। ये भी बड़ी है। ये तो मेरे से उठ भी नहीं रही। देखो इसको यहाँ से ऑन कर देते हैं ऐसे करके। ये रश का रिमोट। ब्रूम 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 ब्रूम। मैं उसको चलाऊंगा और एम्बुलेंस और पुलिस कार से टक्कर भी मार दूंगा मैं। हेलो गाइस, अब मैंने अपनी रिमोट में बैटरी डाली और अपनी कार को चार्ज कर दिया है। अब हम रेडी हैं इसको चलाने के लिए। तो चलो चलते हैं।
से नहीं करेगा, कार से बॉलिंग करने वाला है। मतलब इस कार से, अपनी रिमोट कार से ये इनको डिस्ट्रॉय करने वाला है। आर यू रेडी? देखो दोस्तों, अब मैं डिस्ट्रॉय करने वाला हूँ, ध्यान से देखना। खड़ा करूंगा, फिर अपनी ये रहा ब्लैक पैंथर, ये रहा स्पाइडरमैन, ये रहा आयरन मैन, ये रहा थॉर। अब मैं इनको मारने वाला हूँ टक्कर। ब्लैक पैंथर, हल्क, स्पाइडरमैन, आयरन मैन, थॉर। अब मैं इनको मारने वाला हूँ टक्कर। 1 2 3। ये कितने मारे मैंने? 2 रह गए। आपने बोला ब्लैक पैंथर रह गया, तो मैंने आयरन मैन को मारा है। फिर बच गया। दोस्तों, अब मैंने आयरन मैन को और अपने हल्क को अपनी कार में बिठा के ये जा रहे हैं घूमने। ये देखो, ये मॉल जा रहे हैं। ये इसका मॉल नहीं है, ये नहीं है, ये इसका घर है। चलो चलो अब ये चलो चलो। ओए, ब्लैक पैंथर को मार के गया। ये मेरी कार ना पुलिस को टक्कर मारने वाली थी। ये देखो, अगर ये जीत गई तो वो हारी। गाइस, मजा आ रहा है ना आपको? अब मैं करने वाला हूँ अब ये जा रही है। अब ये गई घूमने। गाइस, ये है मेरी एम्बुलेंस। मैं इसको टक्कर मारने वाला हूँ। लेके जाओ कार अपनी। कहाँ गई? पीछे लेके गया एम्बुलेंस से टक्कर मारी। गाइस, आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई है तो प्लीज इसको शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।